Good morning kids, welcome to class UKG. Good morning kids, how are you all? I hope you all are fine and safe at your home. So today I will teach you 3-letter words with the help of vowel E. This is a second vowel. With the help of this vowel, we can make 3-letter words. So, E का sound क्या होता है? What's the sound of E is A. What's the sound of E is A. तो C. D, E, N. Dan. What is this? D, E, N, Dan. H, E, N, hen. B, E, D, bad. B, E, double L, bell. J, E, T, jet. K, E, Y, की. सो यहाँ पर वर्ड्स दिए हुए ई लेटर से बने हुए, ई वॉवल से बने हुए 3-letter वर्ड्स दिए हुए हैं. तो आपको ये घर पर रीड करने हैं. ओके, नेक्स्ट. ओके, तो ये है प्रैक्टिस के लिए. तो कंप्लीट द फॉलोइंग वर्ड्स. जो वर्ड्स आपको दिए हुए हैं वो आपको कंप्लीट करने हैं. पिक्चर्स को रिकॉग्नाइज करके आपको यहाँ पर उसकी स्पेलिंग लिखनी है. तो व्हाट इज दिस? दिस इज अ बेल. तो B E डबल L, बेल. ये यहाँ पर क्या है? E क्या है? वॉवल. ओके, नेक्स्ट इज की. तो व्हाट इज द स्पेलिंग ऑफ की? इज K E Y. क्या बना ये? की. और इसमें वॉवल कहाँ पर है? ये रहा E. ये क्या है? हैन. तो यहाँ पर आपको लिखना है H E N, हैन. B E D. क्या बना ये? बैड. आपको पिक्चर देख के यहाँ पर उसका स्पेलिंग लिखना है. ओके, ये क्या है? डैन. तो यहाँ पर आएगा D E N, डैन. यहाँ पर क्या है ये? जेट. तो व्हाट इज द स्पेलिंग ऑफ जेट? इज J E T, जेट. सो नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिया हुआ है मैच द राइमिंग वर्ड्स. जो राइमिंग वर्ड्स है उनको आपको मैच करना है. तो यहाँ पर दिया हुआ है BEE. तो B का जो राइमिंग हुआ वो हुआ फी. FEE, फी. तो यहाँ पर आपको मैच करना है. DEAR, डियर. तो इसका राइमिंग क्या हुआ? नियर. NEAR, नियर. तो आपको यहाँ इससे मैच करना है. नेक्स्ट है SEAT, सीट. सीट का राइमिंग क्या हुआ? HEAT, हीट. तो आप इसको इससे मैच करना है. नेक्स्ट दिया हुआ है DEEP, डीप. तो डीप का राइम क्या हुआ? कीप. KEEP, कीप. ओके, नेक्स्ट आपको दिया हुआ है, जो एक्टिविटी दी हुई है वो ये है कि सी द पिक्चर्स एंड सर्कल द करेक्ट वर्ड्स. जो पिक्चर्स दी हुई है उस पे करेक्ट जो वर्ड है उस पे आपको सर्कल करना है. ओके, तो यहाँ पर आपको पिक्चर्स को देखना है. तो ये क्या दिया हुआ है? ये है हैन. तो आपको किस पर सर्कल करना है? PE, पैन पर सर्कल करोगे या HEN पर सर्कल करोगे? तो जो करेक्ट वर्ड है उस पर आपको सर्कल करना है. तो ये क्या है? हैन. नेक्स्ट दिया हुआ है आपको पिक्चर्स. देखो ये क्या दिया हुआ है? बेल का पिक्चर है. तो यहाँ पर BELL, बेल दिया हुआ है और VELL, वेल दिया हुआ है. तो कौन सा करेक्ट है इन दोनों में से? बेल. तो आपको बेल पर सर्कल करना है. ये क्या है? की. KEY, की. PEAP. तो दोनों में से कौन सा वर्ड करेक्ट है?
उस पर आपको सर्कल करना है। तो ये है की इज़ अ राइट वर्ड।